दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं आप लोगों के लिए बेसिल ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट से रिलेटेड एक ख़बर लेकर के आया हूं। ख़बर ये है कि जिन लोगों ने रिटन टेस्ट का दिया था उन लोगों को अब टाइपिंग टेस्ट देना है। कितने लोगों को सेलेक्ट किया गया है इसके लिए नहीं पता, या सभी लोगों के लिए लिया गया है ये भी नहीं पता। उन्होंने किस हिसाब से लोगों को सेलेक्ट किया है ये नहीं पता। और हाल आप लोगों के एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो टाइपिंग टेस्ट आपको देना है, और ये आप यहाँ पर आपका रोल नंबर रहेगा। यहाँ पे पोस्ट नेम ऑफिस असिस्टेंट है, ये एग्ज़ाम टाइम ये रहेगा, और डेट ऑफ टाइपिंग टेस्ट ये है। एप्लीकेशन आईडी रहेगी, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ रहेगा, आपका कैंडिडेट्स नेम रहेगा, फादर्स नेम रहेगा, रिपोर्टिंग नेम रहेगा, एंट्री क्लोजिंग टाइम रहेगा, बैच नंबर रहेगा, कैंडिडेट सेंटर कोड रहेगा, और एग्ज़ामिनेशन सेंटर रहेगा। यहाँ सेंटर लैंडमार्क एंड एड्रेस रहेगा। यहाँ पर आपका फ़ोटो रहेगा, और यहाँ पे आपको जो है वहीं पर साइन करने हैं, प्रेजेंस ऑफ इन्विजिलेटर। आपको यहाँ पर नीचे देखते हैं इस स्टेप्स ऑफ टाइपिंग टेस्ट। टाइम्स न्यू रोमन रहेंगे, इंग्लिश में टाइपिंग का वर्ड, और हिंदी में कृतिदेव 010 में करना है। ये आपका 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट रहेगा। इसमें आपको नेम फिल करना होगा, रोल नंबर लिखना होगा, रेफरेंस आईडी लिखनी होगी, बैच आईडी आपको जो है वहीं पर प्रोवाइड कराई जाएगी। उसके बाद आपको लॉगिन करना होगा। उसके बाद आपको ये जो है आप अपना इंग्लिश या हिंदी जिसमें भी टेस्ट देना चाहते हैं आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आप अपना कीबोर्ड चेक कर लें। सेलेक्ट करने के बाद वहाँ पर टाइप हेयर टू चेक कीबोर्ड। उसके बाद आपको जो है या आई हैव चेक द कंप्यूटर कीबोर्ड माउस सेलेक्ट करके माउस अलाउड टू मी एंड आई एम सेटिस्फाइड विद फंक्शनिंग, नेक्स्ट कर देना है आपको। नेक्स्ट करने के बाद में आपका यहाँ पर इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन आ जाएंगे। ये आपके इंस्ट्रक्शन है। कंट्रोल F4, कंट्रोल ESC, अल्ट प्लस टैब, अल्टी प्लस ESC, H स्टार्ट, राइट क्लिक की, ये आपके जो है प्रतिबंधित रहेंगे। ये आपके शॉर्टकट की काम नहीं करेंगे वहाँ पर। उसके बाद आपको आई हैव रीड एबव इंस्ट्रक्शन एंड आई एग्री पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। आपको अपना स्टार्ट कर देना है टेस्ट। 10 मिनट का टेस्ट रहेगा। उसके बाद अपने आप जो है टाइम सबमिट हो जाएगा, टेस्ट सबमिट हो जाएगा, और उसके बाद आपका ये PDF के रूप में आ जाएगा। आप इसमें अपने वर्ड गिन सकते हैं। उसके बाद में आपका ऐसे हो जाएगा। ठीक है, थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।